तो हेलो गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम बैक टू द चैनल। तो भाई कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बढ़िया होगे, अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे होगे। तो भाई आज हम अपने जिम्नी में नए टायर्स डलाने जा रहे हैं और भाई टायर्स डलाने जा रहे हैं हम सेक्टर 51 में। अशोका मोटर्स है वहाँ पर। तो इसके हमें टायर चेंज कराने हैं जिम्नी के। अब टायर हम कौन से लेने वाले हैं ये अभी हमने डिसाइड नहीं किया है। 2-3 रेंज है दिमाग में, लेकिन वहाँ पे जाके देखेंगे कि कौन सा ज़्यादा बेटर ऑप्शन हमारे लिए हो सकता है टायर शोरूम पे जाकर। तो वही आ गए हैं हम सेक्टर 51 और यहीं पे हमें जाना है जो टायर शोरूम है। अच्छा, जिम्नी की एक खास बात यह है कि अभी एक डिफेंडर गाड़ी जा रही थी, तो डिफेंडर वाले भाई ने भी साइड में रोका और शीशा उतार के पहले उसने गाड़ी देखी। तो नई गाड़ी है, अभी लोगों का है इसमें चाव देखने के लिए। ये काफ़ी अच्छा लगता है फिलहाल में। भाई शोरूम जहाँ पे टायर्स अपने चेंज कराते हैं हम आज। तो भाई टायर उतर गए गाड़ी के हमारे। क्या हो रहा है यहाँ पे? हमारे भी इसी में ही है। तो भाई ये आए हैं टायर्स हमारे अभी अपोलो के। $225 70 R15। तो भाई ये आ गए टायर्स हमारे और लगने की इसकी जो प्रक्रिया है वो चालू हो गई है फिलहाल में। ये अपने दोनों टायर्स जो जिम्नी में पहले लगा था, ये है 195 75 R15 और अब जो हमने लगवाया है ये है 225 70 R15। तो डिफरेंस क्या है वो ऑलमोस्ट आपको दिखाई दे रहा होगा। ये ऑल टेरेन टायर है, ये जो नॉर्मल जिम्नी के साथ में आता है वो वाला टायर है। तो भाई अलॉय व्हील में टायर हो रहा है फिट फिलहाल में। और एक ऑथराइज डीलर से करवाने का फ़ायदा ये है कि काम बढ़िया हो जाता है, नहीं तो जो हथौड़ा लगता है ना उस पर अलॉय व्हील पे, उससे काफ़ी डैमेज हो जाता है अलॉय व्हील। अच्छा, टायर का बैलेंस वाइब्रेशन नहीं करेगा। अच्छा, उसमें लगाने से वाइब्रेशन नहीं करेगा, बैलेंस बढ़िया रहेगा। बराबर हो जाएगा। अच्छा, तो भाई यहाँ पे हो रही है वॉशिंग हमारे टायर्स की। अब चमकेंगे धोने के बाद में। तो जो ब्लू कलर की जो एक हल्का कलर आ रहा था वो वाइट, वो पूरा हट के अब पूरा ही वाइट हो जाएगा।
पता चल जाता है यार। इसमें क्या क्या पॉइंट आते हैं जब पता लगता है बैलेंसिंग के बारे में? कितना भी आ सकता है, हाँ? 70, 75, 100, 150। अभी 85 आया है, कितना भी आ सकता है। तो सब में सेम आता है टायर्स में? अच्छा, कितना कितना आ जाता है लगभग? तो भाई टायर्स लगने शुरू हो गए हैं गाड़ी पर। ओवरऑल लुकिंग क्या आने वाली है, पूरी लुकिंग बदलती हुई दिखाई देगी। जो भी लुकिंग आएगी और पूरी लुकिंग चेक करेंगे कैसे आगे फिलहाल। तो भाई टायर डलवाए हमने अशोक मोटर्स सेक्टर 51 से। आपको भी डलवाने हैं, आप भी आ सकते हैं, सर्विस अच्छी है यहाँ की। बाकी प्राइसिंग वगैरह क्या रही है इन सब की हम आपको बताएंगे थोड़ी देर में। और लुकिंग पूरी गाड़ी की चेंज हो चुकी है। चारों टायर्स लगने के बाद में आपको दिखाते हैं कि लुकिंग अभी फ़िलहाल में कैसी आ रही है। तो भाई ये है, ऐसी लगेगी पीछे से। अगर इसमें पीछे वाला टायर हटा देते हैं तो अच्छी लग रही है बिना कैप के भी। बाकी मैं सोच रहा हूँ कि ये वाली जो कैप है इसको ना लगवाऊँ अभी पीछे, सिंपल अलॉय व्हील के साथ ही रहने दो तो लुकिंग शायद ज़्यादा अच्छी आएगी। तो भाई ये आ रही है फाइनल लुक अपनी जिमनी की, टायर्स वगैरह चेंज होने के बाद में। सामने से थोड़ा दिखा देता हूँ मैं। तो भाई टोटल क्या कॉस्ट पड़ी ये मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा। बाकी एक बार पहले गाड़ी चला के देख लेते हैं कि गाड़ी में कोई बबलिंग वगैरह तो नहीं हो रही है, और कोई स्टीयरिंग में कोई जैसे हिलने लगता है थोड़ा सा, ज़्यादा हैवी टायर हो जाते हैं या सही तरीके से अगर उनकी सेटिंग नहीं हो पाती, वो सब फिलहाल में चेक कर लेते हैं। तो भाई बबलिंग वगैरह तो कुछ नहीं है गाड़ी में। अभी लगभग 60 से ऊपर मैं चला रहा हूँ, 70 के आसपास चल रही है फ़िलहाल में। तो बिल्कुल भी स्टीयरिंग नहीं हिल रहा है, ना मुझे ऐसा कुछ महसूस हो रहा है कि टायर्स लगने के बाद में कुछ फ़र्क आया है। गाड़ी बिल्कुल पहले जैसी चल रही है, मुझे कोई फ़र्क फ़िलहाल में महसूस नहीं आ रहा है। हाँ, अब जैसे ये थोड़ा गड्ढे वगैरह आ रहे हैं तो इनमें थोड़ा सा इनमें थोड़ा निकलने में और मुझे पहले से थोड़ा स्मूथनेस अभी दिखाई दे रही है कि भाई पहले से थोड़ा सही है चलाने में। और दूसरी बड़ी बात क्या है कि लुकिंग भी गाड़ी की काफ़ी अच्छी आ रही है। कि पहले अगर कोई थार जाती थी साइड में से तो वो ज़रूर, थार वाले ख़ास तौर पे वो एक बार को गाड़ी रोक के देखते थे कि भाई जिमनी कैसी लग रही है। और इसके टायर इतने छोटे थे कि उनके चेहरे पे मुस्कान आ जाती थी एकदम कि नहीं भाई हमारे पास तो थार है, ये बहुत बेटर है। हालांकि थार हो सकता है इससे थोड़ी बहुत बेटर हो, लेकिन अब ये काफ़ी टक्कर दे रही है थार को। तो थार वाले थोड़ा अब टायर लगने के बाद में थोड़ा मायूस हो सकते हैं फ़िलहाल में। तो भाई बात कर लेते हैं कि हमें कितने का पड़ा। तो भाई ये इनवॉइस है और इसमें जो टोटल वैल्यू आ रही है ये ग्रैंड टोटल 5 पीसीस 27,350। और ये टायर हैं अपोलो के जो है 225 17 R15। तो ये टोटल इनवॉइस है। इसमें 2,000 रुपये पर टायर के हिसाब से लेस हुए हैं जो भी, और तब ये वैल्यू बनी है उसके हिसाब से ये वैल्यू है। तो टोटल जो मुझे पड़ा है वो 27,350 रुपये के अपोलो के 225 70 R15। ये टायर मैंने 5 टायर जो मुझे पड़े हैं वो इतने के पड़े हैं। तो आपकी अपनी चॉइस है, आगे आप कोई भी टायर यूज कर सकते हो। मुझे अपोलो वाला अच्छा लगा तो मैंने अपोलो वाला लिया। बाकी योकोहामा का था, उसमें 215 का था और 235 का था। तो 235 मुझे लगाना नहीं था, 215 मुझे थोड़ा सा कम लगा तो मैं फिर अपोलो पे गया। और ये थोड़ा सस्ता भी था उससे, योकोहामा से कोई लगभग 400-500 रुपये, नहीं 400-500 नहीं 600 रुपये के करीब ये सस्ता था पर टायर के हिसाब से। तो इसलिए मैंने अपोलो का चूज़ करा। आगे आपकी मर्ज़ी है कि जो भी आपकी मर्ज़ी करे वो आप चूज़ कर सकते हो। तो भाई इसी के साथ करते हैं वीडियो को यहीं पे एंड। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करें, चैनल पे नए आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें।